हेलो एवरीवन, मेरा नाम है संदीप सिंह। और जैसा कि कल मैंने बताया था कि मैं आपको टाइपिंग टेस्ट के बारे में बताऊंगा। मैं अपना पर्सनल ओपिनियन शेयर करूंगा कि टाइपिंग टेस्ट कैसी होती है, एसएससी कैसी टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराता है, चाहे वो एसएससी 10+2 की हो या सीजीएल की हो। इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो टाइपिंग होती है या और भी जो टाइपिंग होती है, इनमें क्या डिफरेंस होता है। ये जो मेरी वीडियो है 2017 के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए भी बहुत यूज़फुल होगी, क्योंकि आप देखते हैं कि सारा डाटा शेयर करते हैं कि प्री कैसे क्वालिफाई करें, मेंस कैसे क्वालिफाई करें, मेंस और उसका टाइपिंग का कम बताते हैं। अगर टाइपिंग पास नहीं होगी, आप वेरिफिकेशन ठीक से नहीं होगा तो जॉब कैसे लगेगी। तो इसलिए मैंने ये वीडियो तैयार की है। कल मेरा टाइपिंग टेस्ट था इलाहाबाद फाफा में। तो जब आप प्री मेंस क्वालिफाई किया है तो आपका एडमिट कार्ड निकलेगा, उसमें सारे इंस्ट्रक्शन प्लीज़ पढ़ के जाइएगा। वहाँ आपको कोई कुछ नहीं बताने वाला होगा। जो आपके एग्जामिनर हैं वो थोड़े रूड भी हैं, कॉर्डियल भी हैं, पर लविंग भी हैं। तीनों ही का जो उनका मिक्सचर है। तो जब आप एडमिट कार्ड निकालेंगे तो उसमें आपको पोस्ट ऑफ प्रेफरेंस दी जाएगी, और उस बताए हुए वो पोस्ट ऑफ प्रेफरेंस कुछ ऐसी होगी। 2017 वाले जो एस्पिरेंट्स हैं वो भी देख लें। उन्हें 51 डिपार्टमेंट दिए जाएंगे, तो उन्हें अपना ये फिल करना है उन्हें कौन कौन से डिपार्टमेंट चाहिए। और जो डॉक्यूमेंट चाहिए, जो लड़के जो ले जाने हैं, जैसे हाई स्कूल इंटर की एक कॉपी, तो फोटो, एक वैलिड आईडी और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट। कास्ट सर्टिफिकेट भी चाहिए, एससी ओबीसी जो भी आपका है कास्ट सर्टिफिकेट। और अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट बहुत ज़रूरी है। और आपके डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा था कि जब मेरी टाइपिंग थी एक मुन्ना भाई पकड़ा गया था तो उसकी बड़ा पिटाई पिटाई लगा थी। खैर वो इशू नहीं है। अपने डॉक्यूमेंट अच्छी तरह तैयार कीजिए। जो आपका एग्जामिनर उससे कॉर्डियल नेचर बनाए रखिए, क्योंकि वो उस पर पावर है। क्योंकि एक और लड़का पकड़ा गया था, वो बात नहीं कर रहा था ठीक से, तो उसे डिबार कर दिया एसएससी ने। तो सबसे पहले ये बात ये आती है कि अपने डॉक्यूमेंट तैयार कीजिएगा। और टाइपिंग टेस्ट, अब मैं बताता हूँ कि टाइपिंग टेस्ट कैसे हुआ था। सबसे पहले आप जब एग्जामिनर के पास जाएंगे वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपको एक अपना एडमिट कार्ड दिया जाएगा, जो उधर से एसएससी प्रोवाइड कराता है फिल करने के लिए। कैप्चा टाइप में हिंदी और इंग्लिश में लिखना पड़ेगा, हैंड राइटिंग देनी पड़ेगी। उसके बाद आपका बायोमेट्रिक होगा, आपको चेक किया जाएगा कि आप असली एस्पिरेंट्स हो कि नहीं हो। इसी से पकड़े जाते हैं मुन्ना भाई। इसके बाद जब आप फिर उसके बाद आपको रूम में बैठा दिया जाएगा, आपको ब्लॉक में डिवाइड कर दिया जाएगा। मेरे ब्लॉक में 30 बच्चे थे और कुल मिला के पाँच ब्लॉक थे, यानी लगभग 150 बच्चों ने मेरे साथ टाइपिंग टेस्ट दिया। अब बात आती है कि टाइपिंग टेस्ट कैसा था और जो टाइपिंग कराते उनका कैसा था। सबसे पहले मैं बताता हूँ कि एसएससी की टाइपिंग वन ऑफ द ईजिएस्ट टाइपिंग देन अदर एग्जाम सच एज कंपैरेटिवली टू इलाहाबाद हाई कोर्ट एंड मैनी मोर ऑफ द सच एज सीआरपीएफ एंड मैनी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम। तो इस यहाँ की एसएससी की टाइपिंग करना इसलिए आसान है क्योंकि अगर आपने मान लीजिए कि आपने डेल पे टाइपिंग की है या आपने किसी और पे टाइपिंग की है, किसी और पे टाइपिंग की है, तो वहाँ आसान है। आपने जैसे आपने बोल दिया एग्जामिनर से कि नहीं मेरे पे इस पर टाइपिंग नहीं होने वाली, तो आप किसी दूसरा कीबोर्ड चूज़ कर सकते हैं, ये इसमें सहूलियत दी गई है। तो जैसा कि मुझे क्या हर किसी को ट्रायल मिला था कि 2-2 मिनट का कि आप ट्रायल कीजिए कि आप टाइपिंग कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। मुझे जैब्रॉनिक्स का मिला था तो मैंने उसे बोला कि मुझे डेल चाहिए, मुझे डेल मिला। इसके बाद आपको टाइपिंग का मौका दिया जाएगा। एक टाइपिंग का पैराग्राफ होगा। एसएससी की टाइपिंग का ये खास बात है कि इसमें कोई स्पेशल कीज़ नहीं होती, ना कोई ज़्यादा शिफ्ट का इस्तेमाल होता है कि आपका देखते हैं लैपटॉप में ऊपर कीज़ होती हैं कि एट द रेट की, हैश की, एंड की, एक्सेट्रा। तो वहाँ ये आसानी है। आपको 10 मिनट का मौका दिया जाएगा जिसमें 1750 स्ट्रोक्स होंगे। अगर आपके नंबर अच्छे हैं तो आपको 2 टाइपिंग दी जाएगी। जैसे मेरे नंबर मार्क्स अच्छे थे और तो मुझे 2 टाइपिंग का मौका मिला, डीओ की, सीएजी की। तो वहाँ अलग हिसाब है। खैर जो लड़का जो एग्ज़ाम क्वालिफाई करता है वो एलडीसी की भीड़ ज़्यादा होती है, तो उसके लिए मैं ये बता रहा हूँ। 10 मिनट का एक पैराग्राफ होगा, कोई स्पेशल कीज़ नहीं होगी, बड़ा आसानी से टाइप किया जा सकता है। दूसरी बात आपको इसमें ये ध्यान रखने की बात होगी कि कुछ छोटी छोटी बात ध्यान रखनी होगी कि 10% इसमें माफ़ किया जाएगा। अगर आप पैराग्राफ चेंज कर रहे हैं तो उसमें टैब दाबना पड़ेगा एंटर की जगह, और वहाँ थोड़ा सा फॉन्ट छोटा होता है तो आपको बड़ा कैजुअली देखना पड़ेगा कि डबल स्पेस है कि सिंगल स्पेस है। ये छोटी छोटी बारीकियों पर ध्यान देना पड़ेगा। तो एसएससी की टाइपिंग और एग्ज़ाम से इसलिए आसान है कि क्योंकि जो सारे ऑफिशियल से वो एसएससी के थे, वो उनका नेचर इन्वायरमेंट अच्छा था। और पर ये है वहाँ कोई कुछ बताने वाला आपको नहीं है, आपको सारी चीज़ें खुद ही हैंडल करनी है। और लोग बात करते हैं, स्टूडेंट्स बात करते हैं कि वहाँ प्रेशर नहीं। आप, मेरा मानना है कि आप इस चीज़ को पॉजिटिव वे में लीजिए। पॉजिटिव वे में कुछ ऐसे लीजिए
जैसे आप मानिए कि आपने लाखों स्टूडेंट्स को पीछे करके मेंस दिया है और इसके बाद आप टाइपिंग दे के आए हैं, तो एक पॉजिटिव वे में देखिए। और अगर आपका इस 2016 में नहीं होता है तो आप 2017 में पॉजिटिव वे में ले सकते हैं कि वहाँ आपका निश्चित होना ही होना है। तो टाइपिंग टेस्ट दीजिए, और कोई दिक्कत हो थोड़ा सा लिंक में बताइए क्या दिक्कत है। कुल मिला के टाइपिंग बहुत इजी था, पैराग्राफ इजी था, वहाँ ऐसा नहीं है कि टाइपिंग बहुत ज़्यादा कठिन थी। इसके बाद क्या होगा कि प्री क्वालिफाई का, जैसे आपका मार्च में पेपर होगा 2017 का, तो टाइपिंग में कम से कम 6-7 महीने का मौका मिलेगा। डेट विल बी द मोर देन सफिशिएंट, यू कैन क्रैक द एग्जाम वेरी इजीली एंड द टाइपिंग एंड यू कैन क्वालिफाई द टाइपिंग टेस्ट। और बाकी जो होगा मैं बताऊँगा। और अगर ज़रा भी वीडियो आपको अच्छा लगा कि टाइपिंग टेस्ट ऐसा है या कुछ और नॉलेज चाहिए तो मुझे बताइए। और अगर अच्छा लगे तो वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।